खरगोश और नन्ही ज़ैनब की कहानी। एक दिन नन्ही ज़ैनब अपने बाग में खेल रही थी जब अचानक एक छोटा सा सफेद खरगोश झाड़ियों से बाहर आया। ज़ैनब हैरान होकर बोली, "ओह, तुम कहाँ से आए हो?" खरगोश खामोशी से अपनी छोटी सी नाक हिलाता और घास चरने लगा। ज़ैनब ने सोचा कि शायद यह खरगोश भूखा है। वो दौड़कर घर के अंदर गई और एक गाजर ले आई। "ये लो, तुम्हें भूख लगी होगी," ज़ैनब ने नरमी से कहा। खरगोश ने खुशी से गाजर खानी शुरू कर दी। ज़ैनब उसे देखकर मुस्कुराने लगी। वो बोली, "तुम मेरे दोस्त हो सकते हो। मैं रोज तुम्हें खाने के लिए कुछ दूंगी।" खरगोश ने छलांग मारी और ज़ैनब के इर्द गिर्द घूमने लगा, जैसे शुक्रिया कह रहा हो। ज़ैनब ने अपने नए दोस्त का नाम सफीदो रख दिया और वो दोनों रोजाना बाग में खेलने लगे। ज़ैनब ने सीखा कि जानवरों का ख्याल रखना भी एक अच्छा काम है। सफीदो के साथ इसकी दोस्ती दिन ब दिन मजबूत होती गई। कहानी का सबक: दोस्ती का मतलब एक दूसरे का ख्याल रखना और मोहब्बत देना है, चाहे वो इंसान हो या जानवर। Thanks for watching.